मेरे प्यारे बिहारियों, हमारा राज्जित जल रहा है, इसे बचा लीज़ी, इस तमाशे में किसी का भला नहीं है, दंगो की कुछ वजय होती है, उसने पहले फेका, तो उसने बाद में ये कहा, पुलिस उनकी मदद के लिए आई, हमारी मदद के लिए नहीं है, नेता उनक पुराना हो चुका है आप इन चक्करों में क्यों पढ़ते हैं कई जिलों से तनाओं की खबरे आ रही है इन निताओं के चक्कर में अपना भाईचारा मत गमाईए ये आएंगे और जाएंगे मगर आपको अपने शहर में रहना है निकलिए चौराहों पर पडोसी का दर्वाजा खट-खटाईए आवाज दीजिए कि आप दंगों की इस मानसिक्ता के खिलाफ हैं आप हिंदू हों या मुसल्मान ठाना पुलिस और मंदिर मस्जिद कर कहीं नहीं पहुंचेंगे आपके बच्चों पर मुकद में हो जाएंगे आप पर हो जाएंगे पुलिस की किताब में घर-घर में दंगों के आरोपी हो जाएंगे और आपके नकली गुसे का लाब उठाकर ये नेता ऐश करेंगे इनसे सावधान रहिए किसी ने कुछ भी किया है तो उसे माफ कर दीजिए सत्ता फेल हो चुकी है उसके पास आपसे किये गए वादों को लेकर आखें मिलाने की लाज और हिम्मत नहीं बची है वो नहीं आ सकते हैं चीखते हुए कि देखो ये वादा किया था वो निभा दिया है उन्हें दंगों की लपटों से उटते हुए धुएं का बहाना चाहिए ताकि उसकी आड में छिपकर आपका वोट ले जाएं घर आपका जल रहा होगा ताज उनके सिर पर समक रहा होगा इसके खलाब या उसके खलाब आपके तर्क सही होंगे मगर आपसी बहस को नफरत में मत बदलने दीजिए खूब गिला शिक्वा निकालिए मगर दुकानों को मत जलाइए किसी पर पत्थर मत देगे किसी की जान मत लीजिए आप देखिए आपके कॉलेजों की क्या हालत है लाखो छात्रों का बीए नहीं हो रहा किसी की एंजिनियरिंग नहीं हो रही किसी की ओ नौकरी नहीं मिल रही है और बहुत चलाकी से ये नेता आप नौजवानों को हिंदू और मुसल्मान में उल्जा चुके हैं आपको दंगाई बनाया जा रहा है आप चाहे हिंदू हो या मुसल्मान हो दंगाई बनने से रोकिये खुद को मुकद में वापस लीजिये और गले मिल जाईए आप एक अच्छे नागरिक हैं अब भी वक्त है कि अपने गुस्षे से वापस लोटाने का अब भी वक्त है वहीं छोड़कर गले मिल जाने का नेता आपका घर जला रहा है तो आप कहा हैं? बिहार कहा हैं? आप लोग बाहर निकलिए इस राज्य को बचा लिजे नेताओं को अब सशक्त वोटर नहीं चाहिए उन्हें दंगों में उलचा हुआ वोटर चाहिए जो उनके वादों का हिसाब न पूछे बलकि अपनी किसी अंजान सुरक्षा के लिए निर्भर हो जाए उमीद है आप खुद को समझाने का एक मौका देंगे खुद को दंगाई बनाने का कोई मौका नहीं देंगे आपका रवीश कुमार